छोटी आंखें बड़े सपने देखती थीं। छोटे हाथ बड़े खिलौने ढूंढते थे। छोटे पैर लंबी दौड़ लगाया करती थीं और छोटा सा दिल बड़ी शरारतें करता था। कितना हसीन था ना वो पल, जब आफताब के साथ हम भी उठा करते थे। मुर्गों की आवाज़ पर नहीं, मम्मी की डांट पर। जब चिड़ियों की चहचहाहट सिर्फ कहानियों का हिस्सा नहीं हुआ करती थी। जब गम सिर्फ स्कूल के दिनों की सुबह में बारिश बंद होने पर महसूस होता था और खुशियों की लंबी कतारें हुआ करती थी। जब परियां सचमुच में इस दुनिया का हिस्सा लगती थीं और आसमान छूना बेहद आसान लगता था। क्यों थी ना ख्वाहिश बचपन में सितारों के जहान में अपना मकान बनाने की। उन ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए बड़े होकर हमने उड़ान भी भरी तो ट्रेन से। जब 4 किताबों वाले बस्ते, 2 कमीज और अनगिनत जिम्मेदारियां लिए दूसरे शहर निकले थे, घर से कोसों दूर अपना खुद का घर बनाने की तलाश में। सब कुछ तो था उस बस्ते में, माँ बाप की उम्मीदें, रिश्तेदारों के सवाल, सबके सपनों का बोझ और ढेर सारा डर। जब तक खुद की ख्वाहिशें समाती उस बस्ते में, तब तक जगह कहाँ बची थी यार। याद है जब हर सुबह स्कूल जाते हुए दिल में एक सुकून रहता था कि बस कुछ पहर और फिर घर तो वापस लौटना ही है। अब याद करो जब पहली ट्रेन पकड़ी थी शहर जाने को। घर लौटने के बारे में क्या ख्याल था दोस्त? खो गया ना वो सुकून? अच्छा चलो याद करो वो डर जो काम पूरा ना होने पर लगता था, और अब याद करो जो तुम महसूस करते हो ये सोचकर कि अगर सबके सपने पूरे ना कर सका तो क्या होगा। एक और दिन मांग लेते थे ना अधूरे काम पूरा करने को। एक और जिंदगी किससे मांगोगे अधूरे ख्वाबों के लिए। वो बचपन था, गंदे कपड़ों में लिपटे दोस्त दिल के साफ हुआ करते थे। आज सफ़ेद लिबास के पीछे काला दिल कैसे पहचानोगे। चलो तुम्हारी ट्रेन तुम्हारे नए शहर आ गई। अब अपना बोझ, मेरा मतलब है अपना बस्ता उठाओ और चल दो। शहर नया है और सब अनजान है, तो कोई मदद को हाथ बढ़ाएगा इस इंतज़ार में मत रहना। तुम बहुत काबिल हो, शायद इसलिए जिम्मेदारियों तले दबे हो। आईना देखते रहना, और जब लगे कि तुम अपनी मंजिल से भटक रहे हो तो वो बस्ता खोलना और देखना कि क्या उसमें तुम्हारी ख्वाहिशों के लिए अब तक जगह बनी या नहीं। हमेशा सर उठा के चलना, क्योंकि बड़ा होना आसान नहीं। खैर, बस मलाल इसी बात का रहेगा कि हम बड़े भी हुए तो आखिर किस कीमत पर। खुद के हाथों ही अपनी मासूमियत का सौदा कर दिया हमने।